दोस्तों, अनमोल भूमि में आपका स्वागत है। आज हम आपसे एक और अनमोल वचन बांटना चाहते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अभी सर्दी का मौसम है और सर्दी के अंदर सबसे ज़्यादा खांसी एक ऐसी इशू होता है, एक ऐसी दिक्कत होती है, एक ऐसी प्रॉब्लम होती है जो सभी फेस करते हैं। सभी को हो सकती है, किसी को भी हो सकती है। तो आज हम आपको एक छोटा सा उपाय बताएंगे जिससे आप घर में ही एक दवाई बनाएंगे, जिसे हम देसी दवाई भी कहते हैं, जिससे कि आप अपनी खांसी को दूर भगा सकते हैं। तो खांसी की देसी दवाई बनाने के लिए सबसे पहले हमें आवश्यकता होगी हल्दी। हल्दी की इसमें हम गांठ लेंगे, जो एक प्रॉपर तरीके से आप हल्दी की गांठ देख सकते हैं। और कोशिश कीजिए कि आप अपने पास से बाज़ार से पंसारी से हल्दी की गांठ लें, उसको पीसें। क्योंकि अगर आप पिसी हुई हल्दी लेते हैं तो उसके अंदर हम काफ़ी बार देखा है कि मिलावट होती है, जिससे कि आपको इतना फ़ायदा नहीं हो पाएगा जितना कि आप अपने हाथ से कूट कर इसे कर सकते हैं। तो पहले एक हम लेंगे, आपके हल्दी की गांठ लेंगे। दूसरा हम शहद लेंगे, और जो कि होता है शहद, सभी के जानते हैं कि शहद काफ़ी लाभदायक होता है और गर्म होने के कारण सर्दी में इसका उपयोग हर घर में किया जा सकता है। तो पहले हम हल्दी की एक गांठ को लेंगे और इसे थोड़ा बारीक करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, हल्दी को बिल्कुल बारीक तरीके से कूटा जा रहा है। और हम आपको अभी दिखाते हैं। देखिए, हल्दी बिल्कुल एक पाउडर की तरह हो गई है, बिल्कुल बारीक हल्दी। हल्दी की गांठ लेने से मैंने आपको पहले ही बताया कि ये फ़ायदा होता है कि कुटी हुई हल्दी अगर हम लेते हैं तो उसके अंदर मिलावट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसलिए कोशिश कीजिए कि आप कुटी हुई हल्दी ना लें, अपने हाथ से कूटें। अब इसके अंदर जैसा भी आपका वो बच्चा है, या मान लीजिए कि 6 महीने का बच्चा है आपका, या 1 साल तक का बच्चा है, तो उसे सिर्फ 6 महीने के बच्चे को सिर्फ 1 या 2 बूंदे ही दें, ज़्यादा दवाई ना दें। क्योंकि हल्दी भी गर्म होती है और आप जानते हैं शहद भी गर्म होता है। 6 महीने के बच्चे को कोशिश कीजिए कि 1 बूंद या 1.5 बूंद या 2 बूंद ही दें, ताकि ज़्यादा दवाई ज़्यादा गर्मी ना बना दे आपके बच्चे में, और कहीं दूर खांसी ठीक के साथ साथ कुछ और भी दिक्कत हो जाए। इसलिए कोशिश कीजिए कि 1 बूंद ही आप अपने बच्चे को इससे दें। 6 महीने तक बच्चे को 1 बूंद से 1.5 बूंद, मैक्सिमम से मैक्सिमम 2 बूंद दें, ज़्यादा ना दें। अच्छी तरह मिलाएं। इसको अच्छी तरह मिलाएं भी। अगर आपका बच्चा 1 साल है तो उसे कोशिश कीजिए कि 4 बूंदें हो जाएं। वो जैसा बच्चा बड़ा है तो उसके हिसाब से कर लें, लेकिन ज़्यादा मात्रा में ना दें। पहले उसे देख लें कि मात्रा ज़्यादा ना हो, क्योंकि एक खुराक में आराम ना हो तो दूसरी खुराक बनाई जा सकती है, लेकिन एक ही समय में ज़्यादा दवाई देने से आपके बच्चे को दिक्कत हो सकती है। इसीलिए मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, ताकि आपका और कोई भाई बंधु भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके और सर्दी के मौसम में घर पर भी एक देसी दवाई बना के अपने बच्चों को, या किसी की को भी, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, कोई भी इस दवाई को ले सकता है। अपनी खांसी के अनुसार, अपनी आयु के अनुसार से ज़्यादा दवाई ना लें, तो आप अपनी खांसी को घर पे ही ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।